and how a member can take. It is not discussed. Anupriya Patel. Yes. डिस्कस नहीं हो रहा है. उन्होंने केवल प्रश्न कुछ पूछा है, उन्होंने उत्तर भी नहीं दिया है. सो इट इज नॉट डिस्कस. यस प्लीज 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 आप बैठिए ना, आपने अपनी बात कही है ना. यस थैंक यू ऑनरेबल स्पीकर मैडम. I wish to draw the attention of the House towards the recent protest against the real estate developers and builders in the NCR region who are like Amrapali Group, Antrish Group, JP Group and such others who are not fulfilling their commitments and promises to hand over the houses timely to the buyers. Madam, this is not a new phenomena in the NCR region. People here have been facing this problem for almost 3 years when the developers and builders are delaying the handing over of possession for 3, 3, 4, 4 years in certain cases, even for longer periods. Ordinary citizens from middle income groups are investing their lifetime savings and future earnings in a dream to get a roof above their head, but they feel cheated and they are left helpless and disappointed. And what further complicates the problem is the fact that we have celebrity endorsements. Madam, in our country, people not just love and admire celebrities, but they worship them and perceive them as gods and role models. So when a celebrity is endorsing a product or a brand, people's faith is strengthened. So celebrities may not have an intent to harm anyone, but because they are, you know, kind of promoting a brand, they tend to unintentionally or intentionally, you know, dictate consumer choices. And that is why I feel they do have a moral obligation. I'm proud my government has recently brought and given the Real Estate Act 2016 to the nation, which is aimed at making the real estate sector in India more transparent and accountable, and also aimed at weeding out all the problems and malpractices more timely. I only appeal to my government that the act is implemented as soon as possible so that people do not go through this financial stress anymore. They do not lose their hard-earned money, and more than that, their dream to possess a house to some of the mal-intentioned builder lobby. Early implementation will definitely wipe the tears of the suffering lot, and our celebrities will also be regulated so that they do not become part of this public harassment process. Thank you so much. Shri Arjun Ram Meghwal, kisi ka naam nahi aana, aapko bol raha hu. Naam nahi lunga main. Dhanyawad adhyaksh ji, aapne mujhe bahut hi mahatvapurna vishay par bolne ka avsar diya. Main aaj ye sadan ke madhyam se sadan ko batana chahta hu कि कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे संविधान निर्माताओं ने सेपरेशन ऑफ पावर की व्यवस्था की है. लेजिस्लेटिव के अलग पावर हैं, एग्जीक्यूटिव के अलग पावर हैं, जुडिशरी के अलग पावर हैं. वर्तमान दिनों में जुडिशरी के जजेज जुडिशियल प्रोसेस के दौरान सुनवाई करते समय रनिंग कमेंट्री करते हैं, वो कानून बन जाता है. और वो ये कहते हैं कि आर्टिकल 141 के तहत दिस इज ए लॉ ऑफ लैंड. मेरे हिसाब से यह बिल्कुल गलत परंपरा है, गलत ट्रेडिशन है. संविधान निर्माताओं ने ऐसा कभी नहीं सोचा था कि जुडिशरी के लोग, चाहे हायर जुडिशरी हो चाहे लोअर जुडिशरी हो, सुनवाई करने के दौरान किसी पे भी कोई रनिंग कमेंट्री करें. कोई कमेंट्री करें तो कोई अलग तरह से कर सकते हैं, किसी संवैधानिक संस्था पर रनिंग कमेंट्री करें, और वैसे भी संवैधानिक पद पर जो हाइएस्ट लेवल बैठा है उसमें भी वो रनिंग कमेंट्री कर देते हैं, और वो फिर कहते हैं कि आर्टिकल 141 के तहत ये लॉ ऑफ लैंड है. ये ठीक नहीं है. खड़गे साहब, इसमें मैं इसमें पॉलिटिक्स नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं एक संवैधानिक मुद्दा उठा रहा हूं कि कानून तीन तरह से बनाए जाते हैं. राष्ट्रपति भी ऑर्डिनेंस के माध्यम से कानून बना सकते हैं, जुडिशरी वाले भी कोई इंटरप्रिटेशन के तहत कानून बना सकते हैं, लेकिन कानून बनाने का मुख्य काम इस संसद को है. और जुडिशरी वाले आजकल ये कहने लगे हैं कि कानून हम बना रहे हैं, ये गलत दिशा में देश जा रहा है. इसके लिए मैं आपके माध्यम से कहना चाह रहा हूं कि ये जो ट्रेडिशन बन रही है, ये हायर कोर्ट में भी बन रही है, लोअर कोर्ट में भी बन रही है, और ये जो ट्रेडिशन बन रही है रनिंग कमेंट्री की, ये बोला हुआ वाक्य, ये कहते हैं वो कि रनिंग कमेंट्री के दौरान बोला हुआ वाक्य कानून बनता जा रहा है, ये लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं है. मैडम, मैं ये एक तो ये कहना चाह रहा हूं. और दूसरा तो उन्होंने विषय उठाया जुडिशियल रिव्यू का. जुडिशियल रिव्यू 9 शेड्यूल में पहले संसद ने डाला, कहा 9 शेड्यूल जुडिशियल रिव्यू में नहीं आती.
अब कोर्ट कह रहे हैं जुडिशियल रिव्यू तो 9th शेड्यूल भी हम कर रहे हैं, यहां तक भी ठीक है। राष्ट्रपति भी जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आते हैं, ये रनिंग कमिटी में कहा इसमें इसमें डिसीजन बनेगा। हमारा ये कहना है कि जुडिशरी वाले जो हम उनका सम्मान करते हैं जुडिशरी के जजेस का, लेकिन वो रनिंग कमिटी के माध्यम से जो हमारी संवैधानिक संस्थाएं चाहे संसद हो चाहे राष्ट्रपति हो चाहे स्पीकर हो उसके लिए किसी तरह का कोई कमेंट नहीं करें, और कोर्ट अपने आप कानून बनाना तय नहीं करें। इस संसद को यह अधिकार होना चाहिए। मैं आपके माध्यम से सरकार से यह मांग करता हूं कि रनिंग कमिटी पे रोक लगनी चाहिए, या रनिंग कमिटी किस सीमा तक है, किस सीमा तक है यह तय होना चाहिए और यह संसद तय करे, कोर्ट तय नहीं करे, यह कहना चाहता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री अरविंद सावंत जी, अरविंद सावंत जी चर्चा नहीं। माननीय अध्यक्ष महोदय जी, अरविंद सावंत जी बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय अध्यक्ष महोदय जी, आप जानती हो अभी यहाँ चर्चा नहीं हो रही, इस देश में किसान आत्महत्या कर रहे, क्लाइमेट चेंज की वजह से भारी संकट आ रहा है, कामगार भी आत्महत्या कर रहे और दुर्भाग्यवश जवाहिरात भी आत्महत्या करने लगे हैं। इस देश में अभी पिछले दिनों में हमारे जवाहिरात, हमारे सोनार लोगों ने 40-45 दिन हड़ताल, हमारे सोनार लोगों ने 40-45 दिन हड़ताल की, अपनी दुकानें बंद रखी, फिर भी उसकी समस्या का निराकरण नहीं हुआ। आज से फिर दोबारा वो 3 दिन बंद करने जा रहे हैं। आप जानती हो कि इस देश में एक पुराना गाना था, जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, उस सोने की धुआं यहां निकलता था, वहां आज सोनार पिछले कितने महीनों से बहुत व्यतीत है, और वो मांग कर रहे हैं कि सरकार की तरफ, सरकार ने जो सेंट्रल एक्साइज लगी हुई है उसको हटाने की बात कर रही है। मैं आपके माध्यम से मेरी सरकार को प्रार्थना है, जब हम कहते हैं कि हम जीएसटी लाने वाले हैं, अब जीएसटी जब आएगी तो ये सेंट्रल एक्साइज नहीं लगेगा, दूसरी तरफ हम कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास कहते हैं, ईज ऑफ बिजनेस की बात करते, सिंगल विंडो की बात करते, तो हमने ये अलग सेंट्रल एक्साइज की विंडो क्यों लगाई? वो टैक्स देने के लिए मना नहीं करते, वो कहते कि हमसे 1 या 2% ले लो, लेकिन सेंट्रल एक्साइज मत लगाओ, क्योंकि उन्होंने उसका अनुभव किया है, परेशान हुए हैं, आत्महत्याएं किए, फिर दोबारा आत्महत्याएं हो रही हैं। मेरी आपके माध्यम से प्रार्थना है, ये जवाहर वाले जो आज हड़ताल कर रहे, हमारे प्रधानमंत्री जी जब प्रधानमंत्री नहीं थे तब उन्होंने जो भाषण किया था, और जब कांग्रेस की सरकार एक कानून लाना चाहती थी तब उन्होंने कारीगरों की भी व्यथा की थी। हम जानते हैं कि सोना कोई जीवनावश्यक वस्तु नहीं है, लेकिन वो बनाने वाले इतने लोग हैं, इतने कारीगर हैं, आज पिछले महीने 1 महीना आप घर बैठे, अब दोबारा घर बैठेंगे, उनकी रोजी रोटी की भी चिंता सरकार को करनी होगी। सिर्फ सोने की तरफ मत देखो, उस व्यवसाय के ऊपर कितने लोग निर्भर है उसकी भी चिंता करनी चाहिए। और इसलिए मैं आपके माध्यम से सरकार को फिर दोबारा प्रार्थना करता हूं, जब जीएसटी हम लाने जा रहे, क्या हम तब तक इस सेंट्रल एक्साइज को रोक नहीं सकते? थोड़ा सा तो उनको दिलासा दे सकते हैं, उतना तो काम करें ताकि हमारे सुनार लोग हड़ताल न करें। इतनी मेरी प्रार्थना है। जय हिंद। श्री पीपी चौधरी, द सेम थिंग यू आर सेइंग, दैट्स व्हाई आई एम अलोइंग। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय। अभी अरविंद सावंत जी ने पूरी बात बता दी, लेकिन मैं ब्रीफ में और बताना चाहूंगा कि अभी 2015-16 में सरकार आभूषणों पर 1% बिना इनपुट टैक्स क्रेडिट और 12.5% इनपुट टैक्स क्रेडिट के साथ उत्पाद शुल्क लगाने का सरपा एसोसिएशन का विरोध देखते लगभग 1 माह से अधिक समय हो गया है। सरपा व्यापारी सरकार के इस निर्णय को हटाने की मांग कर रहे हैं। उनके द्वारा बताया जा रहा है कि एक्साइज ड्यूटी से आम लोगों के गहने खरीदना और महंगा हो जाएगा, छोटे व्यापारियों और कारीगरों को कागजी कार्रवाई करनी पड़ेगी। यहां तक कि यह भी कहा जा रहा है कि ड्यूटी लगने से संस्कृति खत्म होगी, क्योंकि सोना भारतीय संस्कृति का अभिन्न हिस्सा है। राज्यों की सरकारें भी इस संबंध में नरमी बरतने का अनुरोध कर चुकी हैं। सरपा व्यापारियों का रोष बढ़ता जा रहा है, उग्र प्रदर्शन की भी संभावनाओं को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। मेरे संसदीय क्षेत्र के कोने कोने से सरपा व्यापारी और कारीगर अपनी गुहार लेकर आते हैं। यही स्थिति पूरे देश भर के संसदीय क्षेत्र में भी होगी। सरपा व्यापारियों का गोल्ड कंट्रोल कानून के खिलाफ भी प्रदर्शन किया गया था, जो 60 दिन से ज्यादा चला। मेरा सदन के माध्यम से माननीय वित्त मंत्री जी से
अनुरोध है कि आभूषणों पर लगाए जा रहे सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी को हटाया जाए ताकि देश भर के सराफा व्यापारियों और इस व्यवसाय से जुड़े लोगों को राहत मिल सके। धन्यवाद। श्री रवनीत सिंह जी, वैसे तो स्टेट मैटर है मगर बिना आरोप किए हुए जो बोलना बोलो। आपकी सीट का हाँ। थैंक यू मैम। आज मैम मेरा क्वेश्चन भी था लेकिन वो भी मिस हो गया। आपका भारी हूँ, आपने मौका दिया। मैडम, ये पंजाब के आज किसान जो हैं बहुत ही मुश्किल में, आज उनकी स्थिति देश की भी है लेकिन पंजाब की खास तौर पे, उसके पीछे कारण ये है मैडम, जो सीसीएल लिमिट, जो कैश क्रेडिट लिमिट मिलती है वो लगातार पिछले बहुत दिनों से मिली नहीं, मंडियां भरी पड़ी हैं ना, इससे उसके पीछे कारण है मैडम। जो पैसा बैंक, 30 बैंक हैं तकरीबन, जो एसबीआई सबसे बड़ा बैंक है जो पैसा देता है, तो उन्होंने जब फिजिकल सर्वे किया, जो 9 साल से पिछली गोदाम में जो फसल पड़ी है जो फिजिकली वेरिफिकेशन किया, तो मैडम 20,000 करोड़ का मिसमैच है, वहां पे अनाज है ही नहीं, तो उन्होंने वो पैसा रोक दिया। तो जो कैग की रिपोर्ट आई, हालात देखो मैडम पंजाब सरकार के, और जो रिपोर्ट आई, जो ट्रक उन्होंने 3,319 ट्रक लगवाए गोदामों में फसल लेके जाने के, उसमें सिर्फ अगर कैग ने जो रिपोर्ट है तो उनको सिर्फ 87 ट्रक जो फिजिकली वो जो थे वहां पे मिले, उसमें में 15 टू व्हीलर थे। तो इतना बड़ा स्कैंडल, आज मंडियां भरी पड़ी हैं मैडम, इसके पीछे भी कहां चलेगी वो फसल? चूहे तो खा नहीं गए, खाया तो सरकार ने है। वो 20,000 करोड़ का अनाज जब पाकिस्तान चला गया, जब अफगानिस्तान चला गया, इसके यहां मंत्री जी इसका जवाब दें जरूर, पासवान जी, जहां अगर नहीं जवाब दे सकते तो इसकी सीबीआई इंक्वायरी हो मैडम। किसान मंडियों में आज कौन बचाएगा पंजाब के किसानों को? तो इसके लिए आप जरूर ध्यान दें, नहीं तो पंजाब का किसान जो है वो आत्महत्या रोज दो दो तीन तीन चार चार कर रहा है मैडम। इसके लिए मैं आपकी मैं मदद चाहता हूं जरूर, इसके ऊपर जो 20,000 करोड़ का अनाज गायब हो चुका है वहां से, और आगे कैसे सीसीएल लिमिट है जो उनको मिल सके अनाज खरीदने के लिए, उसमें भी मदद कीजिए, नहीं पंजाब मैडम बर्बाद हो जाएगा। डॉक्टर रमेश पोखरियाल। माननीय अध्यक्ष जी, उत्तराखंड और हिमालय के क्षेत्र में बागवानी और वानिकी और संजीवनी जड़ी बूटियों की असीम संभावना है जैसे कि सभी को मालूम है, लेकिन संसाधनों के अभाव में और उचित उन्नत तौर तरीकों के अभाव में और प्रौद्योगिकी की कमी के कारण अपेक्षित इस बागवानी और जड़ी बूटी के उत्पादन को अभी तक कोई प्रोत्साहन नहीं मिल सका है। यदि अमेरिका और यूरोपीय देशों की तुलना की जाए तो अध्यक्ष जी, हमारा प्रति हेक्टेयर उत्पादन बहुत कम है, और इसलिए मैं विशेष करके अनुरोध करना चाहूँगा कि जो ये हिमालय क्षेत्र के तमाम बेल्ट हैं जिसमें ऑर्गेनिक खेती और सब्जी और फलों का उत्पादन असीमित सीमा तक हो सकता है, उसको एक विशेष योजना के तहत उसका बढ़ावा किया जाए ताकि वहाँ की बेरोजगारी दूर हो सके। और मैं ये कहना चाहूँगा कि उन्नत किस्म के फलों के वितरण, उत्पादन क्षेत्र का विस्तार, नर्सरी की स्थापना, विभिन्न पहलुओं पर कृषकों के प्रशिक्षण और विपणन देने हेतु सहायता, संगठित बाजार हेतु उपयुक्त प्रणाली का विकास और निर्यात क्षमता का विकास और अनुसंधान व विकास को बढ़ावा देने के साथ साथ अध्यक्ष जी, भंडारण और प्रसंस्करण की नए प्रौद्योगिकी उपलब्ध कराना बहुत जरूरी है। इससे पूरे राष्ट्र का भी विकास होगा और जो पलायन की एक बहुत बड़ी समस्या है उसका भी समाधान होगा। मैं विनम्र निवेदन करना चाहता हूँ कि इन क्षेत्र में 65 से लेकर 70% वन क्षेत्र है, इसलिए उन वनों के संरक्षण और संवर्धन के साथ ग्रीन बोनस जोड़ करके वहां के लोगों के साथ वनों को जोड़ा जाए और उद्यानिकी और वानिकी का हरिद्वार में एक अंतरराष्ट्रीय केंद्र स्थापित किया जाए। जैव विविधता है इसलिए ऑर्गेनिक खेती का बड़ा केंद्र स्थापित करके वहां के लोगों को उसे जोड़ करके वहां की आर्थिकी को और सुदृढ़ किया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री निशिकांत दुबे। धन्यवाद स्पीकर महोदया। आज सुबह जो चर्चा रामचंद्रन साहब ने उठाई, देश के लिए आज की स्थिति बड़ी संकट की है और लगभग 33 करोड़ लोग कहीं न कहीं सुखाड़ से प्रभावित हैं। लोगों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है, जानवरों को पीने का पानी नहीं मिल रहा है,
और किसानों को सिंचाई का साधन उपलब्ध नहीं हो रहा है। मैं जिस राज्य से आता हूं वहां की स्थिति और भी खराब है। केवल 8% जो खेती है वो इरिगेटेड है, 92% खेतों में आज तक पानी नहीं जा पाया। ये 2000 में जब झारखंड का बंटवारा हुआ, झारखंड और बिहार का, तो आज भी झारखंड की यही स्थिति बनी है। हमारी स्थिति और भी दूसरी है कि हमारे जो डैम है स्पीकर मैडम, 1978 में बिहार सरकार ने बंगाल के साथ उसको गिरवी रख दिया। डैम हमारे यहाँ है, हमारे जमीन पर है, झारखंड के जमीन पर है, मसानजोर पंचायत और मैथन, ये तीन डैम हमारे जमीन पर है और उसका पूरा का पूरा पानी जो है केवल और केवल बंगाल सरकार को जाता है। मतलब इससे ज्यादा बड़ी विडंबना जो है आप किसी राज्य के साथ नहीं देख सकते। मेरा प्रधानमंत्री जी उसके लिए बड़ा काम कर रहे हैं, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो है उन्होंने दिया हुआ है, सिंचाई के लिए अच्छा साधन कैसे मुहैया हो, पीने के पानी की कैसी व्यवस्था हो। मेरा आपसे एक बड़ा सवाल है कि जिस तरह से लोगों को शिक्षा नहीं मिल रहा था तो भारत सरकार ने एक योजना सर्व शिक्षा अभियान के तहत दिया और स्कूल कहाँ खुलेगा, मिडिल स्कूल कहाँ खुलेगा, प्राइमरी स्कूल कहाँ खुलेगा, हाई स्कूल कहाँ खुलेगा, ये उसने तय किया। लोगों को लग रहा था कि राज्य जो है, चूंकि ये माना जाता है कि कुछ केंद्र का विषय है कोई राज्य का विषय है और पानी को जो है राज्य का विषय मान लिया जाता है, जबकि इंटरनेशनल और नेशनल दोनों सरकारें इससे प्रभावित होती हैं। दूसरी तरह से NRHM जो स्वास्थ्य में उन्होंने बनाया कि यदि स्वास्थ्य में राज्य सरकार काम नहीं कर रही है तो NRHM के माध्यम से पैसा जा रहा है, यदि राज्य सरकार रोड नहीं बना रही थी तो PMGSY रोड है। मेरा आपके माध्यम से सरकार से आग्रह है कि वो दिन आ गया है और केंद्र सरकार को इनिशिएटिव लेके राज्यों को बैठाकर जिस तरह से PMGSY योजना है, जिस तरह से NRHM योजना है, जिस तरह से सर्व शिक्षा अभियान है, उसी तरह से जैसे दीनदयाल ग्राम ज्योति योजना बिजली के लिए है, उसी तरह से पानी के बारे में एक नेशनल पॉलिसी बनानी चाहिए और केंद्र और राज्य में किस तरह से लोगों को, जानवरों को और खेतों को पानी जाएगा इसकी यदि व्यवस्था हो जाएगी तो उचित होगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। श्रीमती मीनाक्षी लेखी। स्पीकर मैम, आपने मुझे बोलने का मौका दिया और एक बहुत महत्वपूर्ण विषय मैं उठाना चाहती हूँ आपके माध्यम से। आज के अखबार के माध्यम से, इकोनॉमिक टाइम्स के माध्यम से ये खबर आई है कि ऑगस्टा वेस्टलैंड मामले में जो सुनवाई, ऑगस्टा वेस्टलैंड मामले की जो सुनवाई इटली के कोर्ट में हो रही थी, उन्होंने बहुत बुरी तरीके से उस समय की सरकार को लताड़ा है और ये भी कहा है कि किस प्रकार से रक्षा मंत्रालय को जो निवेदन भेजे गए और उन निवेदनों के माध्यम से कहा गया कि आप पूरे दस्तावेज भेजिए, तो 2013 में निवेदन भेजा गया था लेकिन 2014 तक वो दस्तावेज नहीं पहुंचे और 2014 में मात्र 3 डॉक्यूमेंट्स उनको भेजे गए। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो जेल के अंदर ऑर्सी नाम के व्यक्ति जो कि हेड थे ऑगस्टा वेस्टलैंड के, वो जेल में थे और उन्होंने एक संदेश दिया अपने हाथ से लिखे हुए खत के माध्यम से कि उस समय के जो प्रधानमंत्री हैं मारियो मोंटी, उनको और टेरेसिनो को ये बात की जाए, उनसे बात करवाई जाए और वो लोग उस समय के हमारे प्रधानमंत्री से भी बात कर रहे थे। उस पर बहुत सीरियस टिप्पणी की गई कि ये क्या संदेश देना चाहते थे वो तो वहां का कोर्ट नहीं बता सकता, लेकिन जिस प्रकार से भारत सरकार ने दस्तावेज भेजने की कुताही की है और अपने काम में अनियमितता दिखाई है, वही शायद इसका बेहतरीन जवाब है। और इसी प्रकार से आगे ये भी टिप्पणी की गई कि पूरी तरीके से जो इसकी जांच होनी चाहिए और हमारे यहाँ कंट्रोलर ऑडिटर जनरल की जो रिपोर्ट है उसके मुताबिक भी ये 3,565 करोड़ का घोटाला था। उस समय के कौन कौन लोग इसमें लिप्त थे, क्या तरीके अपनाए गए और इटालियन माफिया किस तरीके से काम कर रहा था, इस पर जांच होनी चाहिए। खास तौर पर जब ब्रिटेन के जो बिचौलिया था क्रिश्चियन माइकल, उसको लेकर भी एक बहुत सख्त टिप्पणी कोर्ट ने दी है। तो अगर किसी विदेश में कोर्ट ऑफ अपील्स का ये जजमेंट आता है जिसमें भारत सरकार की साख को गिराया जा रहा है लगातार कुछ सरकारी कामों के जरिए, तो मैं आपके माध्यम से सरकार को ये अनुरोध करना चाहती हूँ कि इस मामले की पूरी तरीके से जांच होनी चाहिए और खास तौर पर रक्षा मंत्रालय और रक्षा मंत्री जी के द्वारा इस संसद के अंदर पूरा इस पर जांच कर बताया जाए और चर्चा होनी चाहिए और रक्षा मंत्रालय जी का, रक्षा मंत्री जी का बयान भी होना चाहिए।
पूरा इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और साथ ही संसद में भी चर्चा उठनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद अनुराग। आप सहयोगी बन सकते हैं। गंभीर मामला है, मैं इसको जो इश्यू उठाया गंभीर मामला है, दूसरे देश से जुड़े हुए हैं, इसलिए मैं इसको रक्षा मंत्री को कन्वे कर दूंगा। ये नोटिस दिया और इस तरह का विषय बताया, आगे क्या करना रक्षा मंत्री तय कर। श्री वाइस अविनाश रेड्डी, अविनाश रेड्डी नो, श्री चेदी पासवान जी, धन्यवाद आदरणीय अध्यक्ष महोदया जी। उल्लेखनीय है कि अपनी लोकप्रियता के कारण जननायक के रूप में प्रसिद्ध बिहार के 11वें मुख्यमंत्री स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर आजीवन समाज के वंचित वर्गों के अधिकारों के संरक्षण के लिए संघर्षरत रहे। ग्रामीण पृष्ठभूमि से आने वाले महान सबूत ने सामाजिक न्याय के लिए शासन के माध्यम से कई सफल प्रयोग किए। अपनी कॉलेज की पढ़ाई छोड़कर अंग्रेजों भारत छोड़ो आंदोलन में कूद पड़े और 26 माह तक उन्हें जेल यातना दी गई। स्वतंत्र भारत में भी टेल्को कामगारों के शोषण के विरुद्ध संघर्ष में उन्हें जेल यातना दी गई। जननायक कर्पूरी ठाकुर संपूर्ण क्रांति के अग्रणी सेनानी, महान समाजवादी चिंतक एवं गुदरी के लाल थे। एक ईमानदार शासक के रूप में उनकी प्रसिद्धि प्रेरणादायक है। स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर ने मैट्रिक के पाठ्यक्रम से अंग्रेजी भाषा की अनिवार्यता को समाप्त किया, जिससे बिहार के ग्रामीण पृष्ठभूमि वंचित वर्ग के छात्र न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता हासिल कर सके और आगे उन्हें आरक्षण के माध्यम से लोक सेवाओं में भागीदारी बनाए। स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर सरीखे अप्रतिम राजनेता, पारदर्शी एवं ईमानदार व्यक्तित्व के मुख्यमंत्री की रिक्ति को नहीं भरा जा सकता। अतः मेरा विशेष अनुरोध है कि स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर को उचित सम्मान देने एवं उनकी स्मृति को ताजा रखने हेतु उन्हें भारत रत्न से शीघ्र विभूषित किया जाए। धन्यवाद। श्री गजानन कीर्तिकर जी, यस यू इंडिया सिटी, गजानन कीर्तिकर जी, यस। आई थैंक यू फॉर गिविंग मी एन अपॉर्चुनिटी टू रेज द अबव इश्यूज, दैट इज request for regularization of casual labor, daily wage employees working in the income tax department in Mumbai. It has been brought to my notice by the Sthaniya Lokadhikar Samiti, that is the front organization working in different banks, insurance companies, as well as in the government undertaking. The income tax department, that 118 casual workers are working since 1995. In the IT department. All these casual employees are waiting regularization in the government services. In this connection, I want to mention that majority of these casual employees are non-matriculate and are now beyond maximum permissible age limit for direct entry to the lower post cadre in the income tax. They are coming from the poor socio-economic background. Since 1995, three casual employees have lost their lives due to the abject poverty. The casual employees are working since 1995 in the hope of getting regularization. Yes. It has been brought to my notice that the Income Tax Department has undergoing restructuring recently, thereby creating vacancies in the lower post so that they can be regularized. Thank you very much. Richard here. Honorable Speaker, I would like to present before this House about a very important matter. It's a very heart-rending matter because of the horrendous and the most shocking nature wherein, because of a firecracker accident that took place at Paravur, Kollam at Kerala, the cause of explosion is even now shrouded in mystery. 109 persons died, some on the spot, some on the way to the hospital, and some at the hospitals. I pray for the souls.
Now, due to the impact of the blast, bodies and body parts are strewn all across. The inferno and the huge fireball engulfed the whole temple ground, where several thousands were gathered. And our Honorable Prime Minister and Honorable Health Minister and Honorable Minister for Skill Development were all there, and they have done their best. It was a great healing effect done by our Honorable Prime Minister and Honorable Ministers there. The firecrackers used were of potassium nitrate, it seems. It's a dangerous chemical which can cause heavy damage in any situation. The Government of India must conduct an investigation to find out the role of the state government machinery, who never took the decision to forbid use of such toxic and dangerous chemicals, even though they were warned from time to time about the devastating consequences of using such a chemical, chemicals like potassium nitrate. So 109 people died on the spot, and many more bodies have to be checked and identified by a DNA test. I urge upon the government that this has happened in Kerala, and this can happen anywhere in the country also. You will also find that in this matter that the Home Secretary of Kerala was contradicting the stand taken by the state government also, which came in the papers. The field officer failed to implement the DM's order. May I urge upon the central government to pass appropriate laws to maintain safety restrictions, the use of firecrackers all over the country, so that such fireworks accident could be avoided and proper compensation to be provided to the orphans or the victims in this case. Thank you. Yes, Venugopal ji, you want to address it? The massive and terrific fireworks mishap happened in Puttingal Temple near Paravur in Koyilon district in Kerala has put entire nation in shock and grief. The unfortunate incident took place the life of more than 100 people and grievously injured hundreds of common people, including children, and most of them are women. The explosion was highly terrific, which destroyed many houses and shelters near the temple. The tragic incident shook people across the world, and heads of many states expressed their concern. Honorable PM and Honorable Congress Vice President Rahul Gandhiji visited the venue and made all efforts to coordinate the rescue operations and consoling the injured. The visit of Honorable Prime Minister and Sri Rahul Gandhiji provided confidence to the state government and common people to cope up the situation. It was a good sign of humanitarian care. The government of Kerala has taken all necessary measures to ensure emergency rescue operations and medical help for deceased. An immediate cabinet meeting was held and took all measures to cope up with the situation. The festival and firework competition at the temple was a traditional ritual. The administration of the temple is not under state government, and it is managed by local individuals. Following the complaints from the local people and district administration had denied permission for fireworks, were locally known as Kambam. I am not going to the details of the incident as it is under investigation. I would request Honorable Prime Minister to declare the tragic incident as a national calamity to ensure adequate compensation and speedy medical treatment for the deceased and injured. The incident has devastated entire locally. Hundreds of houses and buildings in the area were damaged. Every family has lost one or two of their beloved. People living in the area are still in shock and mentally agony. It is highly necessary to provide moral support to them. There are hundreds of common people critically injured going through critical stage. It is highly essential to provide adequate financial compensation to them. Yes. To meet these urgent demands, Kerala government already given a request to the Honorable Central Government for financial assistance. The urgent demands, the incident should be declared as a national calamity. I would request the government to take an immediate decision in this regard, madam. Thank you. Rajesh Ranjit ji. Adhyaksh Mahodaya. हो गया ना खुद प्राइम मिनिस्टर गए थे